ये चिड़िया रोज मेरी बाइक पर आके बैठती है, पर क्यों आप खुद देखो। रोज मेरे बाइक के शीशे पर आती है और अपनी ही रिफ्लेक्शन को दूसरी चिड़िया समझ लेती है। इसको लगता है मिरर के अंदर कोई दूसरी चिड़िया है। फिर शुरू होती है नॉन स्टॉप चोच चोच चोच, एंड वो भी बिना थके। नेचर कभी कभी क्यूटेस्ट चीजें दिखा देता है। Thank you for watching.